इयत्ता नववी विषय हिंदी द्वितीय घटक चाचणी उत्तरासह कृतीपत्रिका चाचणी क्रमांक दोन अवश्य पहा गुणवीस वेळ एक तास विद्यार्थी मित्रांनो व्हिडिओ आवडल्यास व्हिडिओला लाईक करा शेअर करा आणि जर सबस्क्राईब केले नसेल तर सबस्क्राईब करा द्वितीय घटक चाचणी इयत्ता नववी विषय हिंदी गुणवीस वेळ एक तास विद्यार्थी मित्रांनो हा पेपर केवळ सरावासाठी दिला आहे प्रश्न क्रमांक एक निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए दिया गया परिच्छेद ध्यान से पढ़िए और दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए यह दिया गया परिच्छेद इनाम इस पाठ पर आधारित है इस परिच्छेद को ध्यान से पढ़िए और दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए कृति क्रमांक एक आकृति पूर्ण कीजिए मोहल्ले वालों की इन चीज़ों को रखा गया रेफ्रिजरेटर में सही उत्तर है पराठे रोटी तरह तरह के साग नाना प्रकार की मिठाइयाँ प्रश्न क्रमांक दो गद्यांश के आधार पर ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए कि की जिनके उत्तर निम्न शब्द हो उत्तर है सिंधी आलू सही प्रश्न है कैलाश को क्या बड़े अच्छे लगते हैं उत्तर है तिल सही प्रश्न है उस दिन रेफ्रिजरेटर में क्या रखने की जगह नहीं थी इस प्रकार हमें प्रश्न बनाने आवश्यक है प्रश्न क्रमांक तीन शब्द संपदा एक लिंग बदली एक भाभी सही उत्तर है भैया प्रश्न क्रमांक दो पति सही उत्तर है पत्नी प्रश्न क्रमांक दो समानार्थी शब्द लिखिए एक स्कूल सही शब्द है पाठशाला प्रश्न क्रमांक दो निराश सही उत्तर है दुखी या उदास प्रश्न क्रमांक चार स्वमत अभिव्यक्ति आधुनिक युग में समाचार उड़ती बीमारी से भी तेज फैलते हैं अपने विचार लिखिए आगे उत्तर दिया है ध्यान से पढ़िए प्रश्न क्रमांक चार स्वमत अभिव्यक्ति आधुनिक युग में समाचार उड़ती बीमारी से भी तेज फैलते हैं अपने विचार लिखिए आज के आधुनिक युग में समाज जीवन में समाचार का बड़ा ही महत्व है समाचार के माध्यम से कई खबरें शहर से लेकर गांव गांव तक फैल जाती है जिस प्रकार बीमारी तेजी से फैलती है उसी प्रकार समाचार की हर खबर लोगों तक पहुंच जाती है समाचार में आई हर खबर सच मानकर लोग उस पर विचार करने लगते हैं समाचार की हर खबर विज्ञापन विचार इन सब का सभी आनंद लेते हैं प्रश्न क्रमांक दो आ निम्नलिखित पद्यांश कुंडली पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए दी गई कुंडली कह कविराय इस कविता के आधार पर है यह पहली कुंडली ध्यान से पढ़िए और उसके आधार पर कृतिया कीजिए यह दूसरी कुंडली दी गई है इसे भी ध्यान से पढ़कर दी गई कृतियाँ पूर्ण कीजिए एक समझ कर लिखिए जगत का व्यवहार मतलब का व्यवहार दो ऐसे मित्र बहुत कम होते हैं निस्वार्थ मित्र या बेगरजी प्रीति रखने वाले मित्र कृति क्रमांक दो सत्य असत्य लिखिए एक दुनिया में सर्वत्र सदाचारी व्यक्ति पाए जाते हैं यह असत्य है दो दुनिया में सर्वत्र स्वार्थ भाव पनप रहा है सत्य कृति क्रमांक तीन भावार्थ लिखिए झूठा मीठे वचन कही। मांगने मारन धावे इस पद्यांश का भावार्थ लिखिए इसका उत्तर आगे दिया है ध्यान से लिखिए कृति क्रमांक तीन भावार्थ लिखिए झूठा मीठे वचन कही मांगने मारन धावे इस पद्यांश का भावार्थ लिखिए सही उत्तर कई लोग ऐसे होते हैं जो झूठ बोलकर मीठी-मीठी बातें करके पैसा उधार लेते हैं पैसा लेते समय उन्हें आनंद आता है लेकिन लिया हुआ पैसा चुकाने की उनकी नियत नहीं होती पैसा लौटाने का समय आता है तो वह इधर-उधर की बातें करते हैं वे हमेशा मतलब का व्यवहार करते हैं जब उनसे पैसा मांगने जाते हैं तब वह मारने दौड़ते हैं प्रश्न क्रमांक 3 निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए दिया गया परिच्छेद ध्यान से पढ़िए यह परिच्छेद पूरक पठन जंगल इस पाठ पर आधारित है दी गई कृतिया ध्यान से पूर्ण कीजिए एक आकृति पूर्ण कीजिए एक झाड़ू पोछा करने आई काम वाली कमला प्ले स्कूल से घर जाएगा उत्तर है पीयूष कृति क्रमांक दो विधानों के सामने सत्य असत्य लिखिए एक तविशा अचेत सोनू को देख घबरा गई यह विधान सत्य है दो मोनू सोफे के नीचे सोया था यह विधान असत्य है कृति क्रमांक तीन स्वमत हमें पालतू जानवरों के प्रति प्रेम रखना चाहिए इस विषय पर अपने विचार लिखिए आगे उत्तर दिया है ध्यान से पढ़िए प्रश्न क्रमांक चार भाषा अध्ययन व्याकरण एक काल परिवर्तन कीजिए भारत में धूम मच गई है अपूर्ण भूतकाल सही उत्तर है भारत में धूम मच रही थी प्रश्न क्रमांक दो रेखांकित शब्दों के भेद पहचानिए कुछ शौकीनों के लिए चाय बनी रेखांकित शब्द है के लिए सही उत्तर है संबंध बोधक अव्यय कृति क्रमांक तीन स्वमत हमें पालतू जानवरों के प्रति प्रेम रखना चाहिए इस विषय पर अपने विचार लिखे सही उत्तर है कई लोग जानवर पालना पसंद करते हैं कुत्ता बिल्ली गाय खरगोश तोता आदि पशु पक्षियों को पालते हैं जानवर पालते समय उनकी देखभाल करना आवश्यक होता है पालतू जानवर बेजुबान होते हैं उन्हें वक्त पर खाना देना आवश्यक है उनके सोने की जगह बनाना उन्हें नहलाना उनका इलाज करना आदि सब बातों पर ध्यान देना आवश्यक है पालतू जानवर हमारे घर के सदस्य है। इस प्रकार उनका ख्याल रखना आवश्यक आहे विद्यार्थी मित्रांनो हा पेपर केवळ सरावासाठी दिला आहे दिलेला हा पेपर सुंदर हस्ताक्षरात फुलस्केप पेपरवर लिहा आपल्या चॅनेलवर द्वितीय घटक चाचणीचे तसेच द्वितीय सत्राचे सर्व विषयांचे पेपर दिलेले आहेत ते काळजीपूर्वक पहा आणि लिहा असेच नवनवीन व्हिडिओ पाहण्यासाठी व्हिडिओला लाईक करा शेअर करा आणि जर सबस्क्राईब केले नसेल तो सब्सक्राइब करा धन्यवाद